एक घने जंगल के बीच में, जहां सूरज की किरणें पेड़ों की पत्तियों से छनकर नीचे आती थी, वहां एक छोटी सी परी रहती थी। उसका नाम था मुस्कान। मुस्कान की आंखें नीली झीलों जैसी चमकदार थी। उसके पंख पारदर्शी और रंग बिरंगे थे, जो हवा में फड़फड़ाते हुए इंद्रधनुषी रंग बिखेरते। वो जंगल के फूलों के बीच खेलती, पक्षियों से बातें करती और छोटे छोटे जानवरों की मदद करती। लेकिन मुस्कान के दिल में एक गहरा राज था। वो हमेशा से एक जादुई नदी की तलाश में थी, जिसके बारे में जंगल के बुजुर्ग पेड़ों ने उसे बताया था। वो नदी कहीं दूर पहाड़ों के पार थी, जहां पानी इतना शुद्ध और जादुई था कि वो किसी भी दर्द को मिटा सकता था, सपनों को साकार कर सकता था और खोई हुई चीजों को वापस ला सकता था। मुस्कान का जन्म एक पुराने ओक के पेड़ की जड़ों में हुआ था। उसके माता पिता, जो खुद जादुई प्राणी थे, उसे बचपन से ही कहानियां सुनाते थे। बेटी, उसकी मां कहती, ये जंगल हमारा घर है, लेकिन दुनिया इससे कहीं बड़ी है। वहां एक नदी है जो समय को मोड़ सकती है। अगर कोई उसमें डुबकी लगाए तो उसके सारे दुख दूर हो जाते हैं। मुस्कान की मां अब नहीं थी। एक भयानक तूफान में वे खो गई थी, और मुस्कान को लगता था कि अगर वो उस जादुई नदी को ढूंढ ले तो शायद अपनी मां को वापस ला सके। ये विचार उसके मन में दिन रात घूमता रहता। जंगल के दोस्त उसे रोकते, कहते कि रास्ता खतरनाक है, लेकिन मुस्कान का इरादा पक्का था। एक सुबह, जब सूरज अभी अभी उगा था, मुस्कान ने अपना छोटा सा बैग पैक किया। उसमें कुछ जादुई बीज, एक चमकदार पत्थर और थोड़े से फल थे। आज मैं निकलूंगी, उसने खुद से कहा। जंगल के प्रवेश द्वार पर खड़े होकर उसने अलविदा कहा। पक्षी चहचहाते हुए उसके साथ उड़े, लेकिन जैसे जैसे वो आगे बढ़ी, जंगल गहरा होता गया। पहले तो रास्ता आसान था। हरी भरी घास, फूलों की महक और छोटे छोटे झरने। मुस्कान उड़ती हुई आगे बढ़ी, उसके पंख हवा में लहराते। लेकिन जल्दी ही चुनौतियां शुरू हो गई। पहली चुनौती एक घना कोहरा था। कोहरा इतना घना कि मुस्कान को अपना हाथ भी नहीं दिखता। ये क्या है? उसने डरते हुए कहा। कोहरे में से आवाज आई, मैं कोहरा का राजा हूं। अगर तुम आगे जाना चाहती हो तो मुझे एक पहेली का जवाब दो। मुस्कान ने सोचा, वो पहेली क्या हो सकती है? राजा ने कहा, मैं सुबह 4 पैरों पर चलता हूं, दोपहर 2 पर और शाम 3 पर। मैं कौन? मुस्कान मुस्कुराई। इंसान, उसने जवाब दिया। कोहरा छंट गया और रास्ता साफ हो गया। मुस्कान खुश हुई। उसने सीखा कि बुद्धि से हर समस्या हल हो सकती है। आगे बढ़ते हुए वो एक बड़े से मैदान में पहुंची, जहां जंगली जानवर घूमते थे। एक शेर उसके सामने आ गया। तुम कौन हो? छोटी परी, शेर गरजा। मुस्कान डरी, लेकिन उसने हिम्मत जुटाई। मैं मुस्कान हूं, जादुई नदी की तलाश में। मुझे गुजरने दो, शेर हंसा। मुझे भूख लगी है। अगर तुम मुझे कुछ दो तो शायद सोचूं। मुस्कान ने अपने बैग से एक जादुई बीज निकाला। ये बीज लगाओ, इससे एक पेड़ उगेगा जो हमेशा फल देगा। शेर ने बीज लिया और रास्ता दे दिया। मुस्कान ने समझा कि दया और साझेदारी से दुश्मन भी दोस्त बन सकते हैं। अब रास्ता पहाड़ों की ओर था। पहाड़ ऊंचे और खड़े थे। मुस्कान उड़ सकती थी, लेकिन हवा तेज थी। एक चट्टान पर वो बैठी, थक गई थी। तभी एक बूढ़ा बाज आया। क्या कर रही हो यहां, छोटी? बाज ने पूछा। मुस्कान ने अपनी कहानी सुनाई। बाज ने कहा, जादुई नदी पहाड़ों के पार है, लेकिन रास्ते में एक ड्रैगन है जो रक्षक है। वो किसी को नहीं गुजरने देता। मुस्कान का दिल धड़का। मुझे मदद करो, उसने कहा। बाज ने सहमति दी। मैं तुम्हें अपनी पीठ पर ले चलूंगा। मुस्कान बाज की पीठ पर सवार हो गई और वे उड़ चले। नीचे घाटियां, नदियां और जंगल दिख रहे थे। मुस्कान को लगा जैसे वो सपने में है। पहाड़ों के पार एक गुफा थी, जहां ड्रैगन रहता था। ड्रैगन का नाम था अग्नि।
उसकी आंखें लाल, सांसें आग की तरह। कौन है जो मेरी गुफा में आया? अग्नि गर्जा। मुस्कान कांप रही थी, लेकिन उसने कहा, मैं मुस्कान हूं। मुझे जादुई नदी तक जाना है। अग्नि हंसा। कई आए, लेकिन कोई नहीं गया। अगर तुम मेरी चुनौती जीतोगी तो गुजर सकती हो। चुनौती थी आग के एक गोले से बचना। मुस्कान ने अपने चमकदार पत्थर को निकाला जो आग को सोख लेता था। उसने पत्थर से गोले रोके और जीत गई। अग्नि प्रभावित हुआ। तुम बहादुर हो, जाओ, लेकिन याद रखो, नदी सबको नहीं मिलती। मुस्कान ने धन्यवाद कहा और आगे बढ़ी। अब जादुई नदी करीब थी। मुस्कान को उसकी महक आ रही थी, मीठी, शांत करने वाली। लेकिन रास्ते में एक और बाधा थी। एक जादुई जंगल जहां पेड़ जीवित थे और रास्ता बदलते रहते। मुस्कान भटक गई। मुझे रास्ता दिखाओ, उसने पेड़ों से कहा। एक पुराना पेड़ बोला, हमें गाना सुनाओ जो दिल से निकले। मुस्कान ने गाना गाया, अपनी मां की याद में। गाना इतना सुंदर कि पेड़ झुक गए और रास्ता बना। मुस्कान रो पड़ी। गाने से उसे अपनी ताकत का एहसास हुआ। आखिरकार वो नदी के किनारे पहुंची। नदी का पानी चांदी जैसा चमकता, चारों ओर फूल खिले हुए। मुस्कान ने डुबकी लगाई। पानी ने उसे घेर लिया और उसके मन में यादें उभरी। उसने अपनी मां को देखा जो मुस्कुरा रही थी। बेटी, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूं, मां ने कहा। मुस्कान को शांति मिली। नदी ने उसके दर्द को मिटा दिया, लेकिन मां को वापस नहीं लाया। कुछ चीजें समय के साथ जाती हैं। नदी की आवाज आई। मुस्कान समझ गई। वो मजबूत होकर लौटी जंगल में। अब वो दूसरों को सिखाती कि सच्ची जादू दिल में होती है। ऐसी ही कहानी सुनने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें।